Good afternoon, all students. Moon Sharma Pundaras, Ramanpati Sarkari Uchcha Vidyalaya, Ranpur, Block Samakunda, East Moyurbhanj. Prabhu aji e apan manku je gurutara gato adhyay re mu gurutara khetrapal ebong ardhagurutara khetrapal परिसीमा ता विषय बुझेली आज से दशम श्रेणी परिमितर द्वितीय अध्याय जो वृत्तकला और वृत्तखंड क्षेत्रफल विषय तार एक सम्यक धारणा आप चाहते तेणु जो से विषय वर्तमान आप उपस्थापन करी तेणु समस्त पिला अनुरोध जे तुमने भल भाव जहाँ कह टी रख ଅସୁବିଧା ହୁଏ ମଝିରେ ତାହେଲେ ମୋତେ ପୁଣି ହ୍ୱାଟ୍ସଅପ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ପଚାରି ପାରିବେ। ଦେଖ ଯେ ଆମର ଆମେ ଜାଣିଥିଲୁ ଯେ ବୃତ୍ତ କ'ଣ, ବୃତ୍ତର ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ କ'ଣ, ବୃତ୍ତର ବ୍ୟାସ କ'ଣ, ଅର୍ଦ୍ଧବୃତ୍ତ କ'ଣ, ଅର୍ଦ୍ଧବୃତ୍ତର ପରିସୀମା, ବୃତ୍ତର ପରିଧି ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରିବାର ସୂତ୍ର ପ୍ରଥମ ଆଇପିଏ ଚାପ୍ଟରରେ ଶିଖିଥିଲୁ ପରିମିତିରେ। କିନ୍ତୁ ଆଜି ଆମେ ଯେ ଦ୍ୱିତୀୟ ଅଧ୍ୟାୟରେ ଯେଉଁଟା ଏକ ଦେଇଛି ବୃତ୍ତ କଳା ଏବଂ ବୃତ୍ତଖଣ୍ଡର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ବିଷୟରେ ଜାଣିବା, ଏଇଟା ଏକ ନୂଆ କଥା। ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ ଯେ ଏଇଟା ଆମେ ବୃତ୍ତ କହୁଛୁ, ଏଇ ବୃତ୍ତରେ ଏଇଟା ହେଲା ଟୁ ପାଇ ଆର୍, ତାର ହେଲା ପରିଧି ଏବଂ ବୃତ୍ତର କେନ୍ଦ୍ରବିନ୍ଦୁ ହେଲା ଓ, ଓ ଏ ଏବଂ ଓ ବି, ଓ ଏ ଏବଂ ଓ ବି ଦୁଇ ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ଏବଂ ତତ୍ସଂଲଗ୍ନ ପରିମିତ ଚାପ ଏ ବି ଯାହାର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଆମେ ଏଲ୍ ନେଇଛୁ, ଏହି ଅଂଶକୁ ଆମେ କହୁଛୁ ବୃତ୍ତକଳା। ଅର୍ଥାତ୍ ବୃତ୍ତର ଏକ ଅଂଶ ହେଉଛି ବୃତ୍ତକଳା। ତେବେ ଆମେ ତ ବୃତ୍ତର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ସୂତ୍ର ଆଗେ ଜାଣିଥିଲୁ ଯେ ବୃତ୍ତର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ହେଲା ପାଇଆର୍ ସ୍କୋୟାର, ତୁମେ ଜାଣିଛ। କିନ୍ତୁ ଆଜି ଆମେ ଏଇ ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ଅଂଶର ତା'ର ଚାପର କେମିତି ଦୈର୍ଘ୍ୟ ବାହାରିବ ଏବଂ ତା'ର କେନ୍ଦ୍ରକୋଣ ଥିଟା କେମିତି ଆମେ ବାହାର କରିପାରିବା ଏବଂ ତା'ର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ କେମିତି ବାହାର କରିବା, ଏ ବିଷୟରେ ଆମେ ନୂଆ ଧାରଣା ଜାଣିବୁ। ତୁମେ ଜାଣିଛ ଯେ ଏକ ତା'ର ଏକ ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ସୂତ୍ର ଯେଉଁଟା ଅଛି ତୁମକୁ ଦେଖାଇ ଦେଉଛି, ଲେଖିନିଅ, କୌଣସି ବୃତ୍ତର ଦୁଇଟି ଚାପର ଦୈର୍ଘ୍ୟର ଅନୁପାତ ସେମାନଙ୍କର ଡିଗ୍ରୀ ପରିମାପର ଅନୁପାତ ସହିତ ସମାନ। ଅର୍ଥାତ୍ ଚାପର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ବାୟ ବୃତ୍ତର ପରିଧି ଯେଉଁ ଚାପର ଡିଗ୍ରୀ ପରିମାପ ଉକ୍ତ ବୃତ୍ତରେ ଯଦି ଆମେ ଯିବା ତାହେଲେ ଯେ ଚାପ ହେଲା ଏଲ୍ କ୍ଷୁଦ୍ର ଚାପ ଏବଂ ଏ ଚାପର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଏଲ୍ ପରିମିତ ଯାହା ଦିଆହେଇଥିବ ତା'ର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଏଠି ଲେଖିଲ। ବୃତ୍ତର ପରିଧି ହେଲା ଟୁ ପାୟାର, ଟୁ ପାୟାର ପରିମାଣ ଲେଖିଲ ଏବଂ ଡିଗ୍ରୀ ପରିମାଣ। ଅର୍ଥାତ୍ ଯେଉଁ ବୃତ୍ତକଳାଟେ ସୃଷ୍ଟି ଦୁଇଟା ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ପରିମିତ ଅଂଶରେ ଯେଉଁ ପରିମାଣ କୋଣ ସୃଷ୍ଟି ହେଉଛି ସେଇଟା ହେଲା ଏଇ ବୃତ୍ତକଳାର ଚାପର ଡିଗ୍ରୀ ପରିମାଣ। ତେଣୁ ଏଇ ଥିଟା ପରିମାଣ ତିରିଶ ହେଇପାରେ, ଷାଠିଏ ହେଇପାରେ, ପଚାଶ ହେଇପାରେ, ଯାହା ବି ହେଇପାରେ ସେଇ ପରିମାଣ ଏଠି ବସେଇଲ। ତାପରେ ହେଲା ବୃତ୍ତର ଡିଗ୍ରୀ ପରିମାଣ, ବୃତ୍ତର ଡିଗ୍ରୀ ହେଲା ଟୋଟାଲ ଯେ ରାଉଣ୍ଡେଡ୍ ସାର୍ ଆର ହେଉଛି 360 ଡିଗ୍ରୀ, ବୃତ୍ତର କେନ୍ଦ୍ରସ୍ଥ କୋଣ ପରିମାଣ। ତେଣୁ ଏଇ ଦୁଇ ଚାରି ଅନୁପାତକୁ ନେଇକି ଆମେ ଏଇଥିରୁ ସମାଧାନ କରିକି ଆମେ ବାହାର କରିବା ବୃତ୍ତର ଚାପର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ବାହାର କରିପାରିବା, ଏଇ ଥିଟା ଦୈର୍ଘ୍ୟ ବାହାର କରିପାରିବା ଏବଂ ବୃତ୍ତର ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ମଧ୍ୟ ବାହାର କରିପାରିବା। ତେଣୁ ପିଲାମାନେ ଲେଖି ରଖ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେ ବୃତ୍ତର ଚାପ ଏଲ୍ ଏଇଟା ନେଇଚାବି ଏ ବି ଏଲ୍ ଇଜିକଲ୍ ଟୁ ଥିଟା ବାଇ 360 ଡିଗ୍ରୀ ଇଣ୍ଟୁ ଟୁ ବାଇ ଆର୍, ଥିଟା ବାଇ 360 ଡିଗ୍ରୀ ଇଣ୍ଟୁ ଟୁ ବାଇ ଆର୍, ଅର୍ ଥିଟା ବାଇ 180 ଇଣ୍ଟୁ ପାଇ ଆର୍। ଏଇଠି 360 ଡିଗ୍ରୀ ଅଛି, ଟୁ ପାଇ ଆର୍ ଅଛି, ଟୁ 360 180 ତେଣୁ ଥିଟା ବାଇ 180 ଇଣ୍ଟୁ ପାଇ ଆର୍। ଏତେ ଏଲ୍ ବୃତ୍ତର ଚାପ ଏଲ୍ ଇଜ୍ ଗୋଟେ ଥିଟା ବାଇ 180 ଇଣ୍ଟୁ ପାଇ ଆର୍। ଆମେ ଯଦି ଚାପ ଆମକୁ ମାଗିଥିବ ଆମେ ଏଇ ସୂତ୍ର ପ୍ରୟୋଗ କରି ବାହାର କରିବା, ଯଦି ଆର୍ ମାଗିଥିବ ମନେକର ଦେଇଥିବ ଚାପ ଦେଇଥିବ ଥିଟା ଦେଇଥିବ ଆମକୁ ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ବାହାର କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ତେଣୁ ଆର୍ ଇଜ୍ ଗୋଟେ ଟୁ ଏଲ୍ ଇଣ୍ଟୁ 180 ଡିଗ୍ରୀ ଡିଭାଇଡ୍ ବାଇ ପାଇ ଥିଟା ବାଇ ଥିଟା, ତେଣୁ ଥିଟାର ମୂଲ୍ୟ ଯାହା ଦେଇଥାଉ ସେଇ ମୂଲ୍ୟ ବସେଇବ, କେଉଁ କ୍ଷେତ୍ରରେ 22 7 ଦେଇଥାଏ,
जहाँ भी देखो प्रश्न अनुसार से मूल्य टी बसे जी थीटा केन्द्र कोण बाहर करवा थीटा इज इक्वल टू एल इंटू अर्थात चाप इंटु 180 डिवाइड बाय पाय एटा हला जे वृत्त कोला जे वृत्तार जो विभिन्न अंश रहला चाप व्यासार्ध एवं केन्द्र कोण थीटा तार बाहर करवा सूत्रावली तापर आस देख ये वृत्तकला आम कलु ये वृत्तकार क्षेत्रफल निर्दिष्ट ये वृत्तकला देख ये वृत्तर मुझे काटिद अंशटी को ए बी अंश ए तार व्यासार्ध रहा आर आर एवं चाप रहा एल ए क्षेत्र में आर क्षेत्रफल जो सूत्र निर्दिष्ट थीटा बाय 360 डिग्री अर्थात यही कोणर परिमाण जहाँ देव केन्द्रस्थ कोण तार मूल्य बसल डिवाइड बाय 360 डिग्री अर्थात टोटाल वृत्तीय केन्द्र कोणर परिमाण इंटु पायर स्क्वायर जो वृत्तर क्षेत्रफल आम पायर स्क्वायर आर मूल्य बसिकी पायर मान जहाँ देव बसिक बाहर करवा आ गोटे तार सूत्र रही हाफ एल इंटु आर से वृत्तकार क्षेत्रफल हाफ एल इंटु आर हाफ इंटु चाप इंटु व्यासार्ध ये मन रखिले आम ये संपर्क प्रश्नवल परवर्ती आउ टे आलोचना करी एवं युड़ बर्तमान जो मुझे कहली तुमने भल अनुशीलन कर टीपी रख सूत्र गुड़ी आम समाधान करवा प्रश्न ताप गोटे कथा दे आज वृत्त खंड जे ए डी बी एवं ए सी बी दीटा वृत्त ये बृहत चाप ये क्षुद्र चाप एवं समुदाय मिसिक समुदाय मिसिक वृत्तर परिधि तेरे यदि जी वृत्त खंड देख ए बी जिया वृत्तर गोटे सृष्टि कर सी बी एक वृत्त खंड एटा क्षुद्र वृत्त खंड जदि ए डी बी को आम नवा यही अंशा है बृहत वृत्त खंड तेणु जदि आम को मागि थ जे ये वृत्त खंडर क्षेत्रफल निर्णय करने सेत कौन करवा प्रथम आम ए बी जो वृत्तकला तार आम क्षेत्रफल बाहर करवा एवं वृत्तर क्षेत्रफल बाहर करवा तत्सहित जो ओ ए बी देचे त्रिभुज तार क्षेत्रफल बाहर करवा बाहर करवा परे जे वृत्तकलार क्षेत्रफल त्रिभुजर क्षेत्रफल को आम फेड़े जो क्षेत्रफल परिमाण बाहर से ए सी बी वृत्तखंड क्षेत्रफल ये चित्र कर देखे दी ये अंश जो मागि थ वृत्तखंडर क्षेत्रफल तेल ये कर क्षुद्र चापर क्षेत्रफल इक्वल टू ओकार क्षेत्रफल यार क्षेत्रफल माइनस ओ ए बी त्रिभुज क्षेत्रफल त्रिभुजटा जो त्रिभुज थी से त्रिभुज क्षेत्रफल बाहर कर समबाहु थे विषमबाहु त्रिभुज थे समद्विबाहु थे समकोणी समद्विबाहु थे जहाँ भी था सूत्र प्रयोग कर तार क्षेत्रफल बाहर कर बाहर करी वृत्तकार क्षेत्रफल जहाँ बाहर थे जे आम त्रिभुज क्षेत्र वृत्तखंड क्षेत्रफल आम पाइक आज यो सूत्रावल गुड़ कहली तार समाधान करवा गोटे गोटे प्रश्न मुझे चार प्रश्न बर्तमान जे तुम्हारा सम्मुखें उपस्थापन करा जाऊँगी प्रथम प्रश्न मन रही वृत्तर केन्द्रीय चापर डिग्री परिमाण 60 डिग्री और वृत्तर व्यासार्ध 7 सेमी हेले वृत्तकलार चाप और क्षेत्रफल निर्णय कर एवं एटारे पायर मूल्य देती 22 युक्त 7 तेणु तार देख एक नमूना मुझे चित्र काटली बर्तमान प्रश्न कहला वृत्तर केन्द्र चापर डिग्री परिमाण 60 डिग्री 60 डिग्री रहा वृत्तर व्यासार्ध आर है 7 सेमी एवं वृत्तकलार चाप और क्षेत्रफल आम निर्णय करवा बर्तमान आम जानू पूर्व टे समय आगु जो आलोचना कली जे मुझे जे वृत्तकलार चाप एल वृत्तकलार चाप एल वृत्तकलार चाप एल इज इक्वल टू थीटा बाय 180 इंटु पाय आर ये पायर मूल्य को 22 युक्त दे प्रश्न सात बस बर्तमान थीटा देख पाने प्रश्न अच्छे 60 डिग्री तेणु आम बसइले थीटा है 60 डिग्री
डिवाइड बाय 180 डिग्री इनटू पाई आर पाई मूल्य दिछि 22 22 7 इनटू आर आर दिछि 7 मन दिछि 7 आर 7 सेमी अच्छा वर्तमान कते देबे वर्तमान हला एटी 7 एवं 7 करके कटि गेला वर्तमान 60 एवं 180 वर्तमान गुरुत्वाकर्षण रो चाप एल इज इक्वल आसला 22 बाय 3 सेंटीमीटर दिजे हमर 7 सेंटीमीटर 7 cm तेनु थीटा बाय 180 इनटू पाई आर हम पाइलु एल हला 22 बाय 3 सेंटीमीटर एवं क्षेत्रफल जे हम देखिबा एई निर्दिष्ट गुरुत्वाकर्षण रो क्षेत्रफल कोइछि जे बीट सूत्र रहला क्षेत्रफल हला एटी गुरुत्वाकर्षण रो ओ ए बी गुरुत्वाकर्षण रो क्षेत्रफल समान थीटा बाय 360 डिग्री इनटू पाई आर स्क्वायर तेनो थीटा हला हमर 60 डिग्री डिवाइड बाय 360 इनटू 22 बाय 7 इनटू आर आर 7 7 into 7 7 7 into 7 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 पापर आसला जे ए गुटे एवं जदि से तबर व्यासार्ध 14 सेमी वृत्तकळार चापर दैर्घ्य 22 सेमी हेले वृत्तकळार डिग्री परिमाण स्थिर करो तिनो दुई नंबर प्रश्न आइते दला सेमिति वृत्त रहिला वृत्तकळा र व्यासार्ध हेला 14 सेंटीमीटर सेंटीमीटर एवं वृत्तकळार चापर दैर्घ्य एल एल हेला 22 आर आर 14 थीटा हमें जानि छ एल इज इक्वल टू थीटा बाय 180 टू पाई आर एल रो मूल्य हम 22 इक्वल टू थीटा थीटा रो एटी मूल्य को मागी छि डिग्री परिमाण को मागी छि तेनु थीटा तार रहिला 187 इनटू आर दिति 14 ओते थीटा इज इक्वल टू 22 इनटू 180 डिवाइड बाय 22 इनटू 187 होला इति थीटा परिमाण रहबो 90 डिग्री अच्छा पिला मन देखो वर्तमान एटा जिमिति बाहला थीटा मूल्य बाहला सेबि देछि केंद्र कोण देछि थीटा 30 डिग्री चाप देला 44 तबे वृत्तकळार व्यासार्ध हमको निर्णय करबा तेनु यदि केंद्र कोण देला थीटा 30 डिग्री कोई थीटा हला 30 डिग्री एल हेला 44 सेंटीमीटर वर्तमान वृत्तकळार व्यासार्ध में बाहर करबा वृत्तकळार व्यासार्ध त एल हमें गोटे सूत्र पकेबो जे सुविधा थीटा बाय 180 इनटू पाई आर एल इज इक्वल थीटा बाय 180 इनटू पाई आर इंप्लाइज एल हेला 44 समान 30 बाय 180
into 22 by 7 R. Okay, R into 44 into 180 into 7 divided by 30 into 22. বর্তমান দেখো এই চিত্ররে যে পার্শ্বত বৃত্তরে দেলা থিটা হেলা 60 ডিগ্রি OA = OB সমান 6 সেমি OA = OB 6 সেমি যেটা কি ব্যাসার্ধ আমরা দেইছি এবং √3 ভ্যালু দেলা 1.732 হেলে ACB বৃত্তখণ্ডর ক্ষেত্রফল নির্ণয় করিবা ACB বৃত্তখণ্ডর ক্ষেত্রফল নির্ণয় করিবা পূর্বরু OA OB বৃত্তখণ্ডর ক্ষেত্রফল নির্ণয় করিয়া পড় বর্তমান जे OAB वृत्तकोणर क्षेत्रफल समान थीटा बाय 360 डिग्री इनटू पाई आर स्क्वायर थीटा वैल्यू एटी दिची 60 डिग्री 60 बाय 360 इनटू पाई रो मूल्य 22 बाय 7 इनटू आर स्क्वायर आर मूल्य 6 R square 6 into 6. So, man, this by 7 is equal to. That was not so far. এটা হলা বৃত্ত কোণার ক্ষেত্রফল বর্তমান আসিব ত্রিভুজ OAB ত্রিভুজর ক্ষেত্রফল সমান √3/4 ইনটু বাহুর স্কয়ার কই এটা জানা দেই পারে যেটি যেহেতু দেলা 60 ডিগ্রি এটা এটা OAB কি প্রকার ত্রিভুজ এটা কোণ 60 ডিগ্রি যেহেতু এটা আর এ আর দুটো সমান তেন সমদ্বিবাহু যেতে উভয়ের তেন তার ভূমি সন কোণ দুটো সমান অটোমেটিক্যালি যে 60 ডিগ্রি রষ্ট রইলা যে 120 ডিগ্রি এই দুই কোণর পরিমাণ হলা মিশি 120 প্রত্যেক সমান অতএব বি বি 60 বি বি 60 তেন অটোমেটিক এ হলা এক সমবাহু ত্রিভুজ তেন সমবাহু ত্রিভুজের ক্ষেত্রফল জানিছ যে √3/4 ইনটু বাহুর স্কয়ার তেন √3/4 ইনটু বাহু বাহু দিছ into 6 into 6 9 √3 ভ্যালু আমাকে দিয়া যাইছি 1.732 তুমি লিখিব সমান 9 into 1.732 তা গুণি দাও
15.588 वर्तमान हमको 18.885 रो फेड़ देबा जेहेतु एटा एसीबी वृत्तखंड आमे आर क्षेत्रफल बाहर करबा तिन आर क्षेत्रफल हो जे ए वृत्तकलार क्षेत्रफल रो आमे त्रिभुजर क्षेत्रफल वियोग करबा तिन वृत्तकलार क्षेत्रफल देछि 18.85 बाहरछि तिन ए वृत्तकलार क्षेत्रफल वृत्तकलार क्षेत्रफल माइनस त्रिभुजर क्षेत्रफल समान 18.85 माइनस 3.27 वर्ग सेंटीमीटर ए जे वृत्तखंड रहला तार क्षेत्रफल 3.27 वर्ग सेंटीमीटर एटा मोट उपरे जे गुण दिया गला जे वृत्त कोला रो क्षेत्रफल एवं वृत्तखंड रो क्षेत्रफल विषय रे जानिलु एनो ये संपर्कित प्रश्न जहाँ भी अच्छी ते मनोरु प्रश्न तैयारी करिबो करिके ताकु समाधान करिबो एवं जोटि असुविधा हबो एवं सेते बेले मते व्हाट्सएप माध्यम रे पचारिबो बा मो फोन टेलीफोन माध्यम रे पचारिबो सेति मोर आजि एति शिक्षा दान रो एटा मु भाबुची जे अपन माने ताकु ठीक भाबरे बुझिथिबे यदि कोनोसी प्रॉब्लम थिबो ताहेले मते पचारि परे ओके आजिरो जी ये होता है आज भाई ये समाप्त